अपने जंगल में कहाँ ले गया भाई? बाइक रुक नहीं रही तो कहाँ जा रहा है? उसकी बाइक कूद के कहाँ चली गई? इसे बाहर निकलते हैं और एक बार चलकर देखते हैं कि आखिरकार यहाँ पर ये क्या सीन हो चुका है। चलो ये बाइक ले चलोगे अपने साथ काफी ज्यादा वेट, दोबारा नहीं भाई, हमारी गाड़ी में दोबारा से आग नहीं। अरे एक सेकंड भाई, ये क्या है? कुछ टाइम पहले भी अपनी इस गाड़ी में आग लगी थी। नहीं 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 नहीं, ये नहीं हो सकता भाई। रुक जा भाई प्लीज। कर देगा क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अभी अपनी ये जो गाड़ी है